तो हेलो दोस्तों, गुड आफ्टरनून सभी को। हमारे पास आई है हुंडई हो रहा। इसका प्रॉब्लम क्या हो रहा था, स्टीयरिंग कॉलम के नीचे से बहुत आवाज़ आ रही थी। और तो इसका पूरा स्टीयरिंग कॉलम खोला है मैंने, देख सकते हो। मैंने पूरा स्टीयरिंग कॉलम खोल चुका हूँ। और क्या प्रॉब्लम था मैं बता देता हूँ। तो आप ये रिडक्शन गियर खरीद सकते हो। ये इतना पार्ट मिल जाता है रिडक्शन गियर का, ये देख सकते हो आप। इसको रिडक्शन गियर बोलते हैं। ज़्यादा करके आवाज़ इसमें से आता है। ये जो प्ले देख रहे हो, इसमें प्ले आ जाता है गियर में, तो जिसकी वजह से ये खड़ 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 आवाज़ मारता है। रनिंग में वो साउंड बहुत इरिटेट करता है। इसमें तो नॉर्मल प्ले आ जाता है ना, तो इसका वजह से खड़ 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 आवाज़ आता है। तो अभी ये नया पार्ट लेके आ चुका हूँ मैं। और ये पार्ट है लगभग 6630 का है। ये न्यू रिडक्शन मिलता है, तो आप ये असेंबली डाल सकते हो। हुंडई का जीनियन पार्ट है, 6630 का है। तो अगर ये जैसे डाल दिया, ये जैसे डाल दोगे इसमें, और इसको ग्रीसिंग व्रीसिंग लगा के डाल देंगे तो आवाज़ पूरा बंद हो जाएगा। देख सकते हो ये गियर इधर इधर इस साइड रिडक्शन गियर में है इसमें। तो ये पूरा पार्ट असेंबली डालना पड़ता है।